हाय फ्रेंड, तो अभी कुछ नया प्रॉब्लम आया है, वो भी आप लोगों के साथ दिखाऊंगा। और क्या प्रॉब्लम आया है वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो ये है, देखिए, लेनोवो का लैपटॉप है और इसका मॉडल जो है V110 माने 110। यहाँ पे देखिए V110। और इसका जो प्रॉब्लम आप लोगों को दिखाऊंगा। और ये जो लैपटॉप है कुछ खास प्रॉब्लम है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। कुछ आपको यहाँ पे भी कुछ सीखने को मिल जाएगा। ठीक है, देखिए मैं इसको ट्रिगर किया, यहाँ पे चार्जिंग लाइट भी ग्लो कर रहा है। और इसके देखिए ये साउंड देखिए, डिस्प्ले आ गया है और लेनोवो लिखा हुआ है। लेकिन इसका हार्ड डिस्क का, मदरबोर्ड का कंडीशन देखिए और हार्ड डिस्क का कंडीशन। मदरबोर्ड की ओके, लेकिन हार्ड डिस्क का कंडीशन देखिए, पूरा लिक्विड डैमेज है, कोई पानी वगैरह कुछ आ गया होता। और इसका जो मेन प्रॉब्लम है, यहाँ पे देखो हार्ड डिस्क का ख़त्म हो गया है। इसका साउंड सुनिए, तो आपको पता चल गया कि इसका जो हार्ड डिस्क है, इस हार्ड डिस्क का दिक्कत है। ठीक है, तो अगर ऐसा कुछ प्रॉब्लम है कि हार्ड डिस्क से कुछ आवाज़ आ रहा है टक टक करके या सा सा करके या घस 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 करके, तो आपको हार्ड डिस्क को चेक करना है। ठीक है, तो ऐसा प्रॉब्लम आए तो पहले हार्ड डिस्क को चेक करना है। अभी जो मैं करूँगा, इसको मैं ऑफ़ करूँगा और हार्ड डिस्क को रिप्लेस करूँगा। तो रिप्लेस करके पर चेक करेंगे तो क्या बनता है कि नहीं बनता है, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। ठीक है, तो अभी जो करूँगा, मैं यहाँ पे डीसी बंद कर दिया हूँ। और यहाँ पे देखिए, ये यहाँ पे कनेक्टर है। कनेक्टर जब तक नहीं रिमूव करेंगे तो ये नहीं ओपन होगा। ठीक है, हमने तो इसको ओपन करेगा, दोनों को, एक को ओपन कर रहा है। तभी ये इसका पीछे में एक स्क्रू है, स्क्रू खोल दिया है। क्या निकलता है देखिए। अगर ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो 100% पता चल जाता है, क्योंकि उसका जो लोगो प्रॉब्लम है, वो लोगो जो है वो जो लोगो है वो अटक जा रहा है। ठीक है, तो वहीं पे अटक जा रहा है। और हार्ड डिस्क में जब लैपटॉप को ओपन किया तो यहाँ पे देखा कि हार्ड डिस्क पे आवाज़ आ रहा है। और मैंने सोचा क्यों ना इस प्रॉब्लम, कुछ नया प्रॉब्लम है। और इसका जो कंडीशन है ये भी बहुत बुरी तरीके से कंडीशन है। देखिए बाहर निकल गया, क्या कंडीशन है देख लीजिए आप आंखों से। इस साइड तो कच्ची है, लेकिन यहाँ पे बहुत बढ़िया कंडीशन में है, देखिए। तो अभी जो करूँगा, इस हार्ड डिस्क को मैं साइड पे रखूँगा और मेरा चेकिंग एक हार्ड डिस्क है। ठीक है, इसको मैं अभी लगा दूंगा और मेरा डिस्क का पता चल जाता है क्या कंडीशन में। ठीक है, अभी तो जो करूँगा, मेरे पास एक हार्ड डिस्क है, उसको मैं लगाऊंगा, फिर ऑन करूँगा तो देखेंगे कि क्या दिक्कत आ रहा है। हार्ड डिस्क मैंने लगा दिया हूँ और अभी इसको पावर दे रहा हूँ। और पावर देने के बाद ये क्या कंडीशन में आएगा पता नहीं। ठीक है, तो देख लेते हैं क्या आता है। तो लेनोवो लिखा इसमें बंद हो जा रहा था और इसमें देखिए ये चला गया। अगर इसमें विंडोज़ का लोगो आ जाता है तो प्रॉपर ऑन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर ये लेनोवो लिखा पे ये जो है ये अटक जाता है तो हार्ड डिस्क का ही फिर से दिक्कत है भाई, या दूसरा से। देखिए इसमें लोगो मतलब विंडोज़ 10 है यहाँ पे, देखिए अब गौर से देखिए, विंडोज़ 10 है और ये विंडोज़ 10 ऑन होने की कोशिश कर रहा है। तो पता चल गया है कि अगर ऐसा प्रॉब्लम है कि विंडोज़ जो लोगो है वो हैंग करके अटक जा रहा है या कट कट या झिक झिक कुछ आवाज़ आ रहा है, तो आपको पता चलना चाहिए वो प्रॉब्लम आता है हार्ड डिस्क से। हार्ड डिस्क का जो हेड है वो नीचे गिर गया है, वो सही से काम नहीं कर पा रहा है, इसी वजह से वो आवाज़ आ रहा है आपका। ठीक है, अभी देखिए कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, और स्मूथली जो काम करता है हार्ड डिस्क प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है। तो यहाँ पे अभी देख सकते हो, मैं एक हार्ड डिस्क चेंज किया था और चेंज करके बोर्ड जो है पूरा रेडी हो गया। यहाँ पे देख सकते हो विंडोज़ जो प्रॉपर ऑन हो गया। ठीक है, पूरा काम कर रहा है, हार्ड डिस्क पूरा प्रॉपर तरीके से ऑन हो गया है। ठीक है,
तो ऐसा प्रॉब्लम आए तो आपको हार्ड डिस्क को चेक करना है। पहले कुछ आवाज़ आए तो हार्ड डिस्क को चेक करना है। तो अभी तक मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब किया है तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें, ठीक है। तो वॉचिंग करने का धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, टेक केयर।